प्यारे दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर खैरियत से होंगे। जी प्यारे दोस्तों, आज हमारे पास एक चाइना एलडी है। ठीक है प्यारे दोस्तों, इसके ना सबसे पहले हम फॉल्ट को ट्रेसेंगे कि इसमें फ़ॉल्ट कौन सा आ रहा है। ठीक है, तो सबसे पहले मैं इसका जो है पावर स्विच को उसको बोर्ड में लगा लूँगा। ठीक है जी, यहाँ पर बोर्ड में लगा लेते हैं। जैसा कि आप लोग देख सकते हैं कि इसका रेड इंडिकेटर ऑन है। ठीक है, और मैं इसको रिमोट के जो पावर बटन है इससे प्रेस करता हूँ। ठीक है, ये आप दोस्तों के सामने है बिल्कुल, और ये ग्रीन इंडिकेटर हुआ और ये डिस्प्ले आप दोस्तों के सामने। ठीक है, अब प्यारे दोस्तों ये बिल्कुल ओके चल रही है। ठीक है, अब हमने इनका जो फॉल्ट है उसको चेक करना। फॉल्ट को दोस्तों ट्रेसना है यहाँ पर कि इसमें फ़ॉल्ट कौन सा आ रहा है। ये देखें, हमारा जो वॉल्यूम का बटन है, जैसे कि हम इसको प्रेस करते हैं, ये देखें, क्योंकि ये काम बिल्कुल ओके है। ठीक है, काम कर रहा है। तो सबसे पहले मैं अब इसमें यूएसबी जो है उसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। ये देखो आप दोस्तों के सामने है, ये मैंने यूएसबी इंस्टॉल की है। यहाँ पर देखें, उसके बाद मेरे दोस्तों यहाँ पर ये देखें यूएसबी हमारी बिल्कुल कनेक्ट हो चुकी है। ठीक है, अब मैं दोस्तों यहाँ पर इसकी जो है ना ऑडियो को चला लेता हूँ। जैसे कि वीडियो को मैं नहीं चला सकता, यूट्यूब की पॉलिसी के ख़िलाफ़ होता है ये। ठीक है जी, तो यहाँ पर मैं मेरे दोस्तों यहाँ पर कोई ऑडियो सॉन्ग वगैरह या कोई ऑडियो को इस तरह कोई चक्कर है ना वो लगा लेता हूँ। जैसा कि मैं ये लगा लेता हूँ। ठीक है, अब आप दोस्तों के सामने ये देखें, जैसा कि ये एक ऑडियो सॉन्ग प्ले है। ठीक है, इस वक्त इसके में दोस्तों प्यारे दोस्तों इसमें आवाज़ नहीं है। ठीक है, हालांकि ये आवाज़ वॉल्यूम है। ठीक है जी, इसको प्ले कर लेते हैं। ये देखें आवाज़ कितनी है। ठीक है, आवाज़ आ रही है लेकिन स्पीकरों में आवाज़ नहीं है। ये देखें, एक ये स्पीकर लगा हुआ है और एक स्पीकर ये लगा हुआ है, दोनों में आवाज़ बिल्कुल भी नहीं है। ठीक है, शोर तक नहीं है। ठीक है, ये देखें गाना बिल्कुल चल रहा है क्योंकि गाने को मैंने प्ले किया है। ठीक है, अगर मैं आप कहते हैं कि नहीं ये कि इस गाने में आवाज़ नहीं है, ठीक है, तो मैं इसको बैक करता हूँ। तो बैक करने के बाद प्यारे दोस्तों पहले मैंने ये गाना लगाया था ये वाला, अब मैं ये वाला गाना आप दोस्तों को चेक करवा देता हूँ। ये देखें, अब ये प्ले हो गया ना। ठीक है, इससे आगे वाला ये देखें यहाँ पर इसका जो है सॉन्ग चल चुका है, प्ले है। वॉल्यूम देख लेते हैं, वॉल्यूम बिल्कुल 64, 65, 66, 67। हालांकि यहाँ पर जब आवाज़ ठीक होती है ना तो काफ़ी आवाज़ होती है। ठीक है, लेकिन इधर इसकी कोई आवाज़ नहीं आ रही। ये देखें आवाज़ नहीं आ रही, तो इससे कन्फर्म हुआ कि इसमें आवाज़ का प्रॉब्लम है। ठीक है, तो पहले दोस्तों जैसे कि मैंने इसको पहले से खोला हुआ है तो मैं इसको उठा लेता हूँ। ये देखें, ये इसका मैंने उठा लिया। अब मैं प्यारे दोस्तों यहाँ पर यह करूँगा, आप दोस्तों के सामने है। ठीक है, अब इसके मैंने वोल्टेज चेक करनी है। ये देखें, ये हमारा डीसी वोल्टेज है मीटर, इसको हम 20 पर कर लेंगे क्योंकि इसकी मेन सप्लाई जो है वो 12 वोल्ट होती है। ठीक है, तो मैं इसको 20 पर कर लेता हूँ। और जैसा कि मैं इसका जो है ना इधर से पैनल उठाऊँगा, इसके पैनल को उठा लेता हूँ। ठीक है, आप लोगों ने कोशिश करनी है कि आप लोग एलसीडी को बंद कर लेंगे फिर इसको उठाएंगे। ठीक है, जैसा कि ये देखें, तो मैंने इसका पैनल उठा दिया है। अब मैं कोशिश करूँगा कि इसको बंद कर लूँ। ठीक है जी प्यारे दोस्तों, मैंने इसका पैनल को उठा दिया। ठीक है, ऊपर के जाना उठा दिया, पैनल मैंने वहाँ पर एक साइड पर रख दिया। ठीक है, तो दोबारा से प्यारे दोस्तों मैं इसका जो है ना वोल्टेज को दे लूँगा इसको। ये जैसे कि आप दोस्तों के सामने मैंने इसको वोल्टेज दिए और ये देखें इसका रेड इंडिकेटर है। अब इसको प्रेस करते हैं रिमोट से पावर बटन को, तो अब ये हो चुका है ग्रीन। ठीक है, उसके बाद प्यारे दोस्तों आगे वाला मरला जो है आपने यूँ करना है कि इस मीटर का, अपना डिजिटल मीटर का जो है इसका एक सिरा जो है वो ग्राउंड करना है, जो कि मैंने यहाँ पर ग्राउंड कर दिया है। अब मैं प्यारे दोस्तों इसके जो ना वोल्टेज को चेक करूँगा। ये आप दोस्तों के सामने है, मीटर को मैं इधर आप करीब कर लेता हूँ
ताकि आप दोस्तों को नज़र आ सके। ठीक है, ये मीटर मैंने रख दिया है। अब आप दोस्तों को नज़र भी आ रहा होगा। तो अभी मैं इसको जो है इसका ग्राउंड लगा देता हूँ। अभी यहाँ पर चेक करता हूँ। ये देखें दोस्तों, ये इसके वोल्टेज देख लें, इसके वोल्टेज बिल्कुल ओके हैं। ठीक है, यहाँ पर इसके 5 वोल्ट को चेक कर लेते हैं। जैसा कि ये 5 वोल्ट हमारे, ये देखें LVDS जैक पर मैंने चेक किया तो यहाँ पर 5 वोल्ट आ रहे हैं। ठीक है, उसके बाद दोस्तों इसकी एक और कॉइल होती है, यहाँ पर इसको चेक कर लेते हैं। यहाँ पर हमारे 1.8 वोल्ट वो भी बिल्कुल ओके हैं। जैसा कि आगे एक और रेगुलेटर लगा होता है, यहाँ पर इसको चेक कर लेते हैं। ये देखें, ये रेगुलेटर। ठीक है, इधर भी हमारे वोल्टेज बिल्कुल 1.8 वोल्ट बिल्कुल ओके हैं। मीटर का थोड़ा सा डिफरेंट होता है तो प्यारा दोस्तों। तो आगे ये हमारे 3 वोल्ट होते हैं, ये भी हमारे बिल्कुल ओके हैं। अब प्यारे दोस्तों यहाँ पर फॉल्ट जो है आप लोगों ने वो उसको चेक करना है कि वो कैसा फॉल्ट है और उसको ट्रेसना है। ठीक है जी प्यारे दोस्तों, जैसा कि आप लोगों को वोल्ट मैंने चेक करवा दिए हैं। अब हमारा एक सिस्टम रह जाता है जो कि है साउंड आईसी। साउंड आईसी पर हम वोल्टेज चेक कर लेते हैं। यहाँ पर हमें कितने वोल्ट मिल रहे हैं। ठीक है, ये देखें, सॉरी शायद प्राड नहीं साथ अटैच हो रहा है। ये देखें, हमें साउंड आईसी पर भी वोल्टेज पूरे मिल रहे हैं, लेकिन इसमें आवाज़ का मसला है। तो ज़ाहिर बात है हम साउंड आईसी को देखेंगे कि इसमें क्या मसला है। प्यारे दोस्तों, जब भी इस तरह का कोई मसला आ रहा हो कि वोल्टेज बिल्कुल ओके हैं, तो कार्ड भी हमारा बिल्कुल ओके है, आवाज़ नहीं आ रही, आप लोगों ने क्या करना है कि इनके स्पीकरों पर जो यहाँ पर जैक लगा होता है ना, उस जैक को उतार लेना है। उतार के मीटर पर आप लोगों ने ये स्पीकर जो है ना बारी बारी चेक कर लेने हैं। अगर तो हमारे स्पीकर बिल्कुल LCD को ओके हैं, मीटर में ओके बता रहा है, तो उसका आगे वाला ऑप्शन जो है पहले दोस्तों यहाँ पर आपने क्या करना है, यहाँ पर ये देखें, एक ये पॉइंट ये वाला है, ये दूसरा पॉइंट है और तीसरा, इन दोनों को आपस में क्रॉस कर लेना है। ठीक है, चाहे तो कावी से इनको सोल्ड कर दें, जैसा भी आपको अच्छा लगे, आपने इनको आपस में क्रॉस कर लेना है। क्रॉस करने के बाद पहले दोस्तों आप लोगों ने चेक करना है कि उसके बाद भी आवाज़ आती है या नहीं आती। अगर तो आवाज़ आ जाए तो फिर तो ज़ाहिर बात है इन दोनों में फॉल्ट था, क्योंकि आपस में ये 12 वोल्ट आपस में मिल नहीं रहे थे। अगर इनको क्रॉस करके भी अगर आवाज़ नहीं आती है इन 2 पॉइंट को, ठीक है, तो ज़ाहिर बात है फिर आईसी ख़राब है, आप लोगों ने आईसी को चेंज कर देना। पहले सबसे पहले आप दोस्तों ने ये काम करना, उसके बाद आईसी चेंज करना अगर आवाज़ ना आए तो। ठीक है, अभी मैं इनको क्रॉस करके आप दोस्तों को चेक करवाता हूँ। ठीक है जी प्यारे दोस्तों, आप लोग देख सकते हैं कि यहाँ पर मैंने इसको जो है इनके 2 पॉइंट को मैंने सोल्ड कर दिया है। ठीक है, ये देख सकते हैं कि ये आपस में क्रॉस है। ठीक है, अब मैं क्या करूँगा प्यारे दोस्तों, अब इनको तो ऐसे मैं आपको दोस्तों को आवाज़ चेक नहीं करवा सकता। उसकी वजह ये है कि मैंने USB चलानी है। ठीक है, और USB में सबसे पहले मैं इसका जो स्क्रीन है जिसको पैनल बोलते हैं, इसको पहले यहाँ पर फिट करूँगा। फिट करके उसके बाद आप दोस्तों को चेक करवाता हूँ कि इसकी आवाज़ ओके है या भी कोई प्रॉब्लम है। ठीक है, पैनल को मैंने फिट कर दिया है। अब मैं इसका जो स्विच है उसको बोर्ड में लगा लूँगा। ठीक है, ये देखिए मैंने इसको बोर्ड में लगाया है। तो अभी आप दोस्तों के सामने ये रेड इंडिकेटर है। ठीक है, अब मैं इसको पावर बटन से प्रेस करता हूँ। ये देखें, ये आप ग्रीन हो चुका है और आगे सामने पर पैनल पर डिस्प्ले आ चुका है। ठीक है, अब प्यारे दोस्तों यहाँ पर ये देखें USB पहले से कनेक्ट है, जो को पहले से मैंने कनेक्ट करके रखी है। ठीक है, तो अब प्यारे दोस्तों यहाँ पर मैं इसका वही ऑडियो वाला जो है सिस्टम उसको ओपन कर लेता हूँ और उसके आगे मैं इसके में कोई ऐसा कोशिश करूँगा सॉन्ग लगाने की जिसमें वीडियो ना हो। तो अभी यही लगा लेता हूँ। ठीक है, ये देखिए आवाज़ आ चुकी है। ओके हो गया। ये आप दोस्तों के सामने मैंने आवाज़ को चेक करवा दिया है। इससे आगे मैं आवाज़ आप दोस्तों को नहीं चेक करवा सकता, क्योंकि YouTube की पॉलिसी के ख़िलाफ़ होता है। ठीक है, अब इतना सा काम दोस्तों है, आप लोग आसानी से कर सकते हैं।
और मैं उन दोस्तों से गुजारिश करूँगा कि जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा, जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर अभी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। मिलेंगे इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में।